हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा डीजल DZ4343 मेंस ब्लैक वॉच के बारे में। तो चलिए देखते हैं क्या कुछ है इस बॉक्स में। मैं हूं कुमार और आपका बहुत बहुत स्वागत है iGadgetGyan.com के इस वीडियो में। तो ये रहा दोस्तों बॉक्स इसका, और दिखने में आपको ऐसा दिखता है। बहुत ही प्रीमियम फीलिंग आती है इस बॉक्स को देख के, इवन इसको टच करके। जैसे आप देख सकते हैं बहुत ही हार्ड प्लास्टिक और लेदर मिक्स है शायद, लेकिन बहुत ही कूल है। ठीक है, बहुत ही कूल है ये डीजल का वॉच। और मैंने इस फ़ोन को अमेज़ोन से लिया था, अब जैसे आप देख सकते हैं। और ये पड़ा ये इस जब मैंने इसे बाय किया था तब मुझे इसकी कॉस्ट पड़ी थी 16,295। ओके, तो चलिए बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या मिलता है हमें। मैं इसे ओपन करता हूँ और ये रहा आपके सामने। ये सबसे पहली चीज़ है वो है इसका डायल। जैसे आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा डायल है ये। चलिए इसे निकालते हैं। सबसे पहले साथ में मिलता है आपको डीजल की बुकलेट, जिसमें आपको इसके बारे में दोस्तों ये रहा वॉच मेरे हाथ में इस टाइम पे आप देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके स्ट्रैप की। जो स्ट्रैप पे ये लेदर का बना हुआ है, काफ़ी ब्रॉड है और बहुत ही स्मूथ एंड सॉफ्ट है। आप देख सकते हैं किस तरह का है ये। और चलिए अब बात करते हैं इसके डायल की। तो जैसे आप देख सकते हैं इसका डायल काफ़ी बड़ा है और काफ़ी अट्रैक्टिव लुक है इसका। मतलब इसकी जो जिस तरह से बनाया गया है डायल और स्ट्रैप, बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। ठीक है, इसके वॉच के ऊपर डीजल की ब्रांडिंग की गई है और इसके पीछे भी ये स्टेनलेस स्टील है। पीछे इसके जो आप देख सकते हैं यहाँ पे भी डीजल की ब्रांडिंग की गई है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। और ये इसका डायल काफ़ी भारी है, तो जिन लोगों को बड़े डायल वाले वॉचेस पसंद आते हैं, घड़ियाँ पसंद आती हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा है। चलिए बात करते हैं इसके अंदर के। जैसा आप देख सकते हैं इसके अंदर साइड में तीन बटन दिए गए हैं। जो बीच का बटन है ये आपको इसकी सुइयों को एडजस्ट करने में हेल्प करता है और टाइम वगैरह सेट करने में हेल्प करता है। और ये जो दो बटन दिए गए हैं, इससे आप इस घड़ी का इस्तेमाल आप स्टार्ट और स्टॉप वॉच के लिए कर सकते हैं। जो ये बीच में जो दिखाई दे रही छोटी घड़ियाँ जो बनी हुई है अंदर, ये आपको स्टार्ट एंड स्टॉप के लिए काम करती हैं। तो दोस्तों मैंने इस घड़ी को पहन लिया है और जैसे आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी प्रीमियम, काफ़ी स्टाइलिश लग रहा है देखने में ये वॉच। और इसका डायल देख सकते हैं काफ़ी बड़ा है। तो मुझे खैर मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि मुझे ये बड़े डायल वाले वॉचेस बहुत पसंद आते हैं। तो जिसे भी इस तरह के डायल पसंद आते हैं, मैं यही कहूँगा कि आप इसे बिना सोचे समझे से ख़रीद सकते हैं। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही नाइस फीलिंग है, बहुत ही प्रीमियम। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके पास कोई विचार हैं या कोई थॉट्स है जिसे आप शेयर करना चाहते हैं इस चैनल के बारे में और इस प्रोडक्ट के बारे में, या हमारे पुराने किसी वीडियोस के बारे में, तो कमेंट में ज़रूर बताएं। और हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि हम आपके उन सवालों का जवाब तुरंत दे सकें। तो बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को वॉच करने का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में